यहाँ तो आग लग चुकी है रे बेड़े। हो हो। अरे ये तो फायर ब्रिगेड वाली गाड़ी है रे। अब मुझे बुलाते चलो बांगड़ू। चलो चलते हैं। वाह, ये हमारी गाड़ी है, टिक टिक जाती है। वाह, खड्डों से होके जाती है गाड़ी मारी बांगड़ू, पानी से चलती है। वाह, टिक टिक टिक, भन भन हैन। अरे आराम से चलाओ, मुझे गिराओगे क्या? भाई देख जाती है हमारी गाड़ी। वाह, ओ ये तो एक बिल्ली है। वाह, मैं नीचे से पकड़ूंगा, मैं ऊपर से जाता हूँ, मैं जरा इसको ऊपर से कर लूँ। वाह वाह वाह, बिल्ली बिल्ली इधर आओ, इधर आओ। वाह वाह मैंने बिल्ली को बचा लिया। बांगड़ू हो, अब हम जाते हैं किसी और को बचाने। वाह, पानी से गड्डी मुझे भिगो दिया रे। ओह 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 ओह। वाह, बांगड़ू किधर जाती है गाड़ी लेके, कभी मट्टी में कभी पानी में, आराम से चलाओ, मुझे गिराओगे बांगड़ू। ओ इधर तो बहुत आग लगी हुई है, तुम हम अंदर जाते बॉस, और मैं ऊपर जाता हूँ। पानी के फवारे फू फू फू, पानी के फवारे फू फू फू, पानी के फवारे फू फू फू। और आग के बुझने का समाप्त होने वाला है, और बुझ गई आग। वाह, बांगड़ू बाहर आया, हमने आग बुझा ली है। ऐसी वीडियो देखने के लिए लाइक